ये है दिल्ली का एम्स इलाका। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कितना पानी भर गया है। देख सकते हैं एम्स जाने का रास्ता है ये, और अगर आप यहाँ से यू थोड़ा सा राइट में जाएंगे तो हौस्कास आएगा। साउथ दिल्ली का इलाका है, पूरी तरीके से जलमग्न हो चुका है और ये कुछ घंटों की बारिश में ही यहाँ पर ये हाल हो गया है। तो आप सभी इस इलाके में जाने से अभी बचें, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी वाटर लॉगिंग है। आप बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं जा सकते किसी भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से। आप मेट्रो ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू।